जी व्यूअर्स, आज हम आए हुए हैं हाइकिंग के लिए और तकरीबन हमने 3000 फुट की हाइकिंग कर ली है। ये नीचे जहाँ पे हमने कार पार्क की है अपनी, ये जगह है और यहाँ से हम काफ़ी हाइट में, ये आपको बैक जूम में नज़र आएगा, काफ़ी दूर है हम। तो हमने दोपहर का खाना नीचे खाया, उसके बाद हम हाइकिंग के लिए निकले हैं और ये खूबसूरत मंजर है। आपने बड़ी बड़ी हाइकिंग की व्लॉग्स देखी होंगी, इस तरह की वीडियो नहीं देखी होगी। और ये जगह ऐसी है कि इसका मंजर ही देखने वाला है। ये पीछे आपको पहाड़ियाँ नज़र आ रही हैं, असल में जगह ही हाइकिंग की है। तो कैमरा स्टेबलाइज़र पे भी कैमरा जो है वो थोड़ा सा हिलता है। और ये बहुत प्यारी जगह है, स्पेशल हमारे गांव की बैक साइड है। ये नीचे गांव का एरिया है, जूम में दिखाता हूँ, देख सकते हैं कितनी प्यारी लश ग्रीनरी है। जी हाँ, ये जगह आपको सारी न, सिर्फ रीज़न ये है कि जगह दूर है और हम लेंस पे जो है वो इसको फोकस कर रहे हैं, लेकिन धूप कम है क्योंकि एक तो पहाड़ी एरिया है, दूसरा धूप जो है वो बादलों की वजह से बहुत कम हो चुकी है। फोगी आपको वेदर से नज़र आ रहा है सराउंडिंग्स में, लेकिन बहुत प्यारी जगह है। ये देखें, छोटा बाली वो ऊपर गया हुआ है और भी हमारे काफ़ी साथी आए हुए, सारे ऊपर गए हैं। ये आपको मज़ीद दिखाएंगे।